दोस्तों, जैसे ही यह लड़की बर्तन हटाती है, बर्फ के नीचे से एक विशाल मछली उभर आती है। यह नजारा देखकर वह हैरान रह जाती है और तुरंत वहां खुदाई करने लगती है। उसका इरादा अगले 20 दिनों तक यहीं रहने का है। कई घंटे की मेहनत के बाद वह उसी बर्फीले गड्ढे पर अपना टेंट बना लेती है और खुद को इस चुनौतीपूर्ण माहौल के लिए तैयार करती है। फिर जब वह मछली पकड़ने का फैसला करती है तो किस्मत उसका साथ देती है। अरे बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं तुम्हें जरूर पास करूंगी। लेकिन मेरी भी एक छोटी सी शर्त है। तुम्हें इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इसे 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना है। जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिखना मत भूलना। याद रखना, सरस्वती माँ की कृपा से सफलता आपके कदम चूमेगी। तो जल्दी करो और ये अवसर मत गवाओ। उसके जाल में चीन की सबसे महंगी मछली फंस जाती है।